तो सब मैंने ट्रिप्स। आज की वीडियो में वापसी की वीडियो अल-हासा अल उयून इंडस्ट्री। अभी एक छोटा सा होटल है, टाइम ऐसे मैनेज करके जा रहे हैं माशाल्लाह से हम वीआईटी में पहुंच गए। जो हमने सोचा था वो तो ना हो। ये वीआईटी है, फ्यूल स्टेशन पे हम लोगों ने जितनी भी गाड़ियां हैं ये सारे अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पहले जितने भी मैंने वीडियो बनाई है तो सब मैंने ट्रिप्स के बारे में बनाई है कि ट्रिप हम कैसे वसूल करते हैं और कैसे जाते हैं। तो आज की वीडियो मैं वापसी की वीडियो बना रहा हूं। तो इस वक्त मैं अल-हासा हफूफ के एरिया में अल उयून इंडस्ट्रियल स्टेट में खड़ा हूं। ये अल-हासा की सबसे पहली यानी कि पुरानी इंडस्ट्रियल स्टेट है और ये आपको नजर आ रहा होगी कि यहाँ पे जो गलियां और रोड जो हैं वो काफी छोटे हैं। तो गाड़ी हमारी माशाल्लाह से लोड हो गई है। तो कल मेरे हफूफ का ट्रिप था, रात को 11 बजे मैंने वहां पे पहुंचना था और फिर तकरीबन 2 बजे मैंने यहाँ आना था। तो 2 बजे मैं यहाँ पे पहुंच गया था। तो यहाँ आकर पता चला कि वेयर हाउस यानी कि कंपनी तो बंद हो गई है और ये अब सुबह ही लोड करेंगे। तो फिर यहाँ आके मैंने गाड़ी यहाँ पे जहाँ पे ये खड़ी है हमारी ये गाड़ी, तो यहाँ आने के बाद मैंने इधर इसे पार्क कर दिया और गाड़ी के अंदर जाके सो गया। तो सुबह जब 7 बजे स्टाफ आया तो स्टाफ के आने के बाद उन्होंने कहा कि 7:30 बजे आप आना ऑफिस में तो हम लोड करेंगे। तो फिर मैं ऑफिस में गया 7:30 बजे, उनको पेपर दिया, फिर गाड़ी रैंप पे लगाई और फिर लोडिंग के लिए खड़ी कर दी। तो अभी तकरीबन ऐसे समझे कि इस टाइम बज रहे हैं कोई 11 बजने वाले हैं। हाँ, 11 से 5 मिनट रहते हैं। तो 11 बजे अब हमारी गाड़ी लोड हो गई है। वैसे तो अभी 1 बजे हमारी पहुंच थी सीपीपी में, लेकिन चूंकि गाड़ी यहाँ पे लोड ही नहीं हुई और लोड हमने लाजमी लेके जाना था। तो जब कंपनी की तरफ से आप किसी भी ट्रिप पे जाते हो और वापसी का आपका लोड असाइन हो जाता है यानी कि आपके वे बिल स्टैंप लग जाती है बैक लोड की, तो वो फिर आपने हर सूरत लाना ही लाना होता है। तो ये सामने नजर आ रही है कंपनी आपको, ये देखें इधर ये वाली, ये जो सामने ट्रक खड़ा हुआ है और यहाँ पे हमारी अलमराई कंपनी की एक और गाड़ी भी है जो लोड हो रही है। ये है मेरे दोस्त, ये और मैं रात को इकट्ठे आए थे। मैं हफूज से आया था और ये दमाम से आए थे। कह रहा था कि लोड हमने वापस लाजमी लेके जाना होता है, खुदा ना खासा अगर कोई मसला हो जाए या इनका बंद हो जाए तो फिर हम एटीएस पे वो जो हमारा ऑन बोर्ड कंप्यूटर लगा हुआ है उस पे हम प्लीज कॉल का ऑप्शन दबाते हैं, फिर वो हमें कॉल करते हैं, फिर हम उनको बताते हैं कि भाई ये सूरत हाल है। तो फिर वो उनकी जो इंस्ट्रक्शन होती है उनको फॉलो करने के बाद फिर हम देखते हैं कि हमने क्या करना है। मैं यहाँ पे ठहरा क्योंकि एक तो मैं थका हुआ था बहुत ज्यादा, वैसे भी रास्ते पे मैं जाके मैंने सोना ही था और खाली करने के बाद फिर इतनी पाबंदी नहीं होती कि आप हर दम हर सूरत आपने निकलना ही। तो ये अब हमारा रिफर है, इसमें सील भी लगा दी गई है और बाकी दरवाजे वगैरह अच्छे तरीके से बंद कर दिए गए और अब हम निकलने के लिए तैयार हैं। तो फिर मेरे साथ रहिए। एक भाई ने कमेंट किया था कि भाई आप म्यूजिक के बगैर कैसे इतने सफर करते हो। तो भाई बात यह है कि मजबूरी बहुत कुछ इंसान से करवाती है। अभी अक्सर गाड़ियां हैं जिनमें स्टीरियो सिस्टम वगैरह होते हैं, वो काम नहीं करते। वहां पे एक वो जो MP3 होता है वायरलेस वाला, वो लगाना पड़ता है रेडियो के साथ कनेक्ट करके, तो उसके साथ फिर आप चला सकते हो, लेकिन उसका साउंड मुझे पसंद नहीं है जिसकी वजह से फिर मैं उसे यूज नहीं करता। आज जो है इसकी USB वगैरह चालू है और इसका साउंड जो सिस्टम है वो भी चालू है, तो साउंड इसका बहुत अच्छा है। तौला के हो गए, मंसूर मलंगी के गाने, मैं तो ये पुराने सुनता हूँ लंबे लंबे, क्योंकि लंबे सफरों में फिर ये बहुत अच्छे से काम आते हैं। तो चलते हैं, फिर सफर का आगाज करते हैं, जाएंगे नाश्ता करेंगे। रात से मुझे काफी ज्यादा भूख लगी हुई, होटल भी अच्छा सा नहीं मिला कि खाना खा लो। तो फिर चलते हैं, सफर का आगाज करते हैं, मेरे साथ रहे हैं, फिर आप सफर को एंजॉय करें। अभी एक छोटा सा होटल है, यहाँ पे हम जा रहे हैं, यहाँ पे खाना खाएंगे नाश्ते का, क्योंकि अब तो टाइम है नहीं। तो खाना या नाश्ता जो भी बोलें हमारे नसीब में नहीं था, क्योंकि वहाँ एक केरला वालों का होटल था, इंडियन का होटल था, तो केरला वाले ज़्यादातर चावल खाते हैं। तो अब बस निकलते हैं यहाँ से। अब यहाँ हमारे आगे रास्ता बंद है थोड़ा सा, वो JCB काम कर रहा है।
तो यहाँ से निकल के फिर जाएंगे मेन रोड पे। मेन रोड पे कोई चीज़ खाएंगे फिर जो हमारे नसीब में होगी इंशाल्लाह। तो लेबर वाले बेचारे खड़े थे तो उनको जूस दे दिया मैंने, जूस, और वो मेरे पास था लबन लस्सी को कहते हैं यहाँ पे। तो ये हमारी एक और गाड़ी भी यहाँ पे खड़ी है। अच्छा, ये पानी वाली है, केवाल PBIC। तो ये माशाल्लाह से अब हफूफ से हम मेन जो रोड है रियाज और दमाम वाला, अब उस पर चलने वाले हैं। ये जैसे हम ये चेक पोस्ट क्रॉस करेंगे, चेक पोस्ट है तो बंद, लेकिन जैसे ये क्रॉस करेंगे तो आगे ये बड़ी कुबरी आ जाएगी। अब इस कुबरी से हम ऊपर चढ़ के और इससे गुज़र के जैसे लेफ़्ट होंगे और फिर ऊपर इस रोड पे चढ़ के हमने मेरे पीछे आप लोग देख रहे हैं ये इदरीस वालों का मत्ता है। ये तो 2 बजे तकरीबन हम यहाँ पहुंच गए थे, क्योंकि मैंने खाना नहीं खाया था तो मुझे बहुत भूख लगी हुई थी। आकर मैंने खाना खाया और खाना खाने के बाद फिर मुझे ऐसी खुमारी चढ़ी कि मैं फिर यहाँ पे ही सो गया। तो अभी तकरीबन 6 बजने वाले हैं, 3 घंटे मैंने रेस्ट किया है। अब इंशाल्लाह हम निकलते हैं अपने सफर की तरफ। हम 12 बजे तक वापस जा सकते हैं। अगर 12 से लेट होंगे, 12 से मतलब है कि 12:30, 12:45, 1 तक हम लोग लास्ट जा सकते हैं कंपनी के अंदर। अगर 1 तक नहीं जाएंगे तो फिर मेरा जो स्टाफ नंबर है वो ब्लॉक हो जाएगा। तो ये हमारी आज गाड़ी है। कहते हैं ना, अच्छी गाड़ी अच्छी हम सफर होती है। जब हम स्टॉप करते हैं तो स्टॉप करने के बाद फिर ये कंपनी का एक प्रोसीजर है कि आपने गाड़ी के चारों तरफ एक चक्कर लगाना होता है, जिसमें ये देखना होता है कि आपके स्पेयर टायर, आपके जो डोर्स हैं ये सही बंद हैं, लॉक्स लगे हुए हैं, सील लगी हुई है, कोई मसला तो नहीं है। ये देखें, ताकि आप रास्ते में निकलो और पहुंचो तो आपको कोई परेशानी ना हो। ऐसे ना हो कि आप आधा रास्ता तय करें, उसके बाद आपको पता चले ओ आपका तो एक टायर नहीं है। तो मैप तकरीबन बता रहा है कि हमारा 161 किलोमीटर का सफ़र रहता है और टाइम हमारे पास है तकरीबन। अब ये यहाँ पे एक फिर इदरीस वालों का ये मत्ता है, वो बहुत प्यारा मत्ता है, साफ़ सुथरा भी है और सहूलियात भी काफ़ी अच्छी हैं। होटल भी यहाँ पे बहुत प्यारा है। तो मैं जब वहाँ से आता हूँ ना तो फिर यहाँ पे अक्सर रुकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक पाकिस्तानी होटल है कश्मीरियों का, वो भी बहुत अच्छा होटल है, खाना बहुत अच्छा देते हैं। तो ये है हरद भी और हरात भी बोलते हैं इसको। हम तो वैसे पाकिस्तानी तो हरात बोलते हैं, लेकिन सऊदी कुछ सऊदी हरात बोलते हैं, कुछ हरद बोलते हैं, पता नहीं असल नाम क्या है। माशाल्लाह से सफ़र हमारा थोड़ा रह गया है और शाम भी होने वाली है। तो 7 बजे
शिफ्ट चेंज होती है, हम बस टाइम ऐसे मैनेज करके जा रहे हैं कि जब वहाँ पे हम पहुँचे तो शिफ्ट भी चेंज हो गई हो, हम इंस्पेक्शन भी करवा लें और डीज़ल भी हमारा आसानी के साथ डाल जाए। तो ये टाइम होता है शिफ्ट चेंजिंग वाला, इसमें ज़्यादातर बंदे कोशिश करते हैं कि वो ना ही जाएं, क्योंकि ऐसे ही खामखा वहाँ पे इंतज़ार करना पड़ता है। तो अलमरई कंपनी में टाइम मैनेजमेंट जो है ये बहुत ज़रूरी है एज़ ए ट्रेलर ड्राइवर के तौर पे, क्योंकि आपने डिलीवरी जो है बिल्कुल एक्यूरेट टाइम के ऊपर पहुँचानी होती है। तो इसके लिए अगर आप टाइम मैनेज नहीं करते, आप एक दफ़ा में ठहरते हैं, कहीं नमाज़ पढ़ते हैं, दूसरी दफ़ा में ठहरते हैं, आप रोटी खाते हैं, फिर किसी और काम के लिए ठहरते हैं, तो इस तरह आपके लिए फिर टाइम को मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है कि आपने जब भी रुकना है एक ही दफ़ा में अपने सारे काम करने हैं, और बार बार ब्रेक लगाने से फिर आपका टाइम ज़ाया नहीं होता, तो आप टाइम अच्छे से फिर कवर कर लेते हैं। शाम का सूरज ढलने वाला है और शाम होने वाली है। मेरे साथ कोई एक अजीब वाक़या होता है, जब शाम ढलती है ना, सूरज ढलता है, तो मेरा दिल अजीब सा मेरे दिल पे अजीब सी उदासी छा जाती है। अब ये मुझे समझ नहीं आती कि इसकी वजह क्या है, लेकिन कोई बस अजीब किस्म की उदासी छा जाती है और बहुत मेरा दिल अजीब सा हो जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम खैर खैरियत से CPP में इंटर हो रहे हैं और आज का सफ़र हमारा काफ़ी अच्छा रहा। तो माशाल्लाह से हम VIT में पहुंच गए हैं खैर खैरियत से, लेकिन जो हमने सोचा था वो तो ना हुआ, लेकिन फिर भी अब प्रोसेस से गुज़रना तो है। तो यहाँ पे काफ़ी लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं। मेरे आगे 2 गाड़ियाँ हैं, 3 गाड़ियाँ, तीसरी गाड़ी के बाद अब मेरा नंबर आएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, और अगर मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको सही से गाइड कर सकूँ। शुक्रिया।